أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد. معزز ناظرین، 10 رمضان کی تاریخ بی بی خدیجہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کی وفات سے منسوب ہے. آج ہم بی بی خدیجہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کا کچھ ذکر کریں گے. عزیزان گرامی، سرنامہ کلام میں سورہ مبارکہ الکوثر کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا. یہ وہ سورہ ہے قرآن حکیم کا مختصر ترین سورہ. جب یہ سورہ نازل ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا کائنات خطیب منبر سلونی مولا علی علیہ السلام کو فرمایا کہ اس کو خانہ خدا کی دیوار پہ لٹکا دیں. اور اس وقت ایک عام دعوت دی گئی. اہل عرب خود کو فن زبان کے فن میں، شاعری میں بہت توانگر، بہت مضبوط سمجھتے تھے، فصیح و بلیغ سمجھتے تھے، اپنی شاعری کی قابلیت پہ بہت فخر کیا کرتے تھے اور نعوذ باللہ ظاہر یہ الزام لگاتے تھے کہ یہ کلام شاعری ہے، قرآن حکیم نعوذ باللہ خدا کی طرف سے نہیں ہے. تو جب یہ مختصر ترین سورہ نازل ہوتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا کائنات مولا علی علیہ السلام سے فرمایا اسے خانہ کعبہ کی دیوار پہ آویزہ کر دیجئے. اور دعوت عام دی گئی اہل عرب کو کہ اگر تم سچے ہو اور تم سمجھتے ہو کہ یہ نعوذ باللہ خاکم بدھن خدا کا نہیں بلکہ بشر کا کلام ہے، تو تم اگر سچے ہو تو اپنے تمام حامیوں کو، حواریوں کو اکٹھا کر لو اور اس مختصر ترین سورہ کی 3 آیات اس کے مقابل ایک سورہ بنا لاؤ، بلکہ ایک آیت ہی بنا لاؤ اگر تم سچے ہو. یہ وہ سورہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن کو بے نام و نشان کہا، کہا اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کی، نہ آتینا کل کوثر، فصل لے رب کا ونہر، اپنے رب کی نماز پڑھیے، صلات پڑھیے، قربانی دیجئے، بے شک آپ کا دشمن ہی انا شانیہ کا ہو ولبتر بے نام و نشان ہوگا، ابتر ہوگا. نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کے دشمن اس لفظ سے پکارتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بے شک آپ کا دشمن، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن ہی بے نام و نشان ابتر ہوگا. عزیزان گرامی، بی بی خدیجہ طاہرہ سلام اللہ علیہ وہ ہستی ہیں کہ تمام عالم کی خواتین کے لیے آپ ایک بہترین رول ماڈل ہیں. نہ صرف اپنی ہستی میں، آپ کی اپنی ذات مبارکہ ایک انسان کی حیثیت سے، خاتون کی حیثیت سے، بلکہ ان تمام رشتوں میں جن سے آپ کی ذات وابستہ ہے، چاہے وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
जौजा की हैसियत, आपकी शरीक हयात, आपकी गमखवार, आपके दुख दर्द की साथी, ये हैसियत से हो। चाहे बीबी फातिमा जहरा सलामुल्ला अलैह की, जो सूरह कौसर की तफसीर है, वालदा की हैसियत से बीबी खदीजतुल कुबरा, खदीजा ताहरा सलामुल्ला अलैह का जिक्र हर लिहाज से मोतबर है और हमारे लिए मशले राह है। बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्ला अलैह मक्के में पैदा हुई। आपके वालिद का नाम खुवैलद बिन असद, बहुत मशहूर ताजर, और जब वालिद और वालदा दोनों की वफात कुछ 10 साल के अंदर हो गई, बहन भाइयों में जो दौलत थी, वालिदैन की विरासत थी, वो तकसीम हुई। मगर बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैह ने अपना जो फैमिली बिजनेस था, जो अपने खानदान का तमाम तर कारोबार था, उसका इख्तियार आपने संभाला, और ना सिर्फ इख्तियार संभाला बल्कि उसको वसत दी, और जो मुनाफा हासिल होता था उससे हमेशा गुरबा, बेवाओं, यतीमों, मसाकीन, बीमारों, माजूर अफराद जो खुद कमा नहीं पाते थे मक्का के, ऐसे हाजतमंदों की आप जरूरियात पूरी किया करते थे। मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि लोग रिस्क को मेहनत में तलाश करते हैं, लेकिन ये दर हकीकत सखावत में पोशीदा। तो ये बहुत बड़ा सबक जो हमें बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह की हस्ती से मिलता है, सबसे पहले तो कि उस जमाने में एंटरप्रेन्योर, उस जमाने में बिजनेस को एक्सपैंड करने वाली एक बिजनेस वुमेन, एक कामयाब बिजनेस वुमेन, आपको मलिकतुल अरब के नाम से भी याद किया जाता था अरब में, इसलिए कि आपको मलिकतुल अरब यानी शहजादी या मलका अरब की, क्योंकि ना सिर्फ सखावत की वजह से बल्कि आपके इल्म की वजह से, आपकी काबिलियत की वजह से, एज अ बिजनेस वुमेन आपने अपने आप को जैसे इस्टेब्लिश किया कि उस मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में, जब जिस तरह आज के दौर में फोरम्स बनाए गए हैं, जिस तरह आज के दौर में चेंबर ऑफ कॉमर्स जैसे कहा जाता है, तो जो रेट फिक्स होते थे, जो नर्ख तय होते थे तजारत के लिए मुख्तलिफ अशिया के, उसके लिए एक गैदरिंग होती थी, कॉन्फ्रेंस होती थी, उसमें बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह की बात को सबसे ज्यादा अहमियत दी जाती थी। आप और आपके एक कजन वरका बिन नौफल, जो कि खुद बहुत आलिम हस्ती थे, दोनों तारीख रकम करती है कि इन दोनों ने कभी किसी बुत की परस्तिश नहीं की, दोनों एक खुदा पर ईमान रखते थे, अल्लाह पर ईमान रखते थे। अपने इखलाक की वजह से, अपनी सखावत की वजह से, अपने फयाजी की वजह से, उस जमाने में कि जब औरतों को हकारत की नजर से देखा जाता था, औरतों को एक कमोडिटी समझा जाता था, मिल्कियत समझा जाता था, पैदा होने पर बेटी के उसको जिंदा गाड़ दिया जाता था। कुरान ने इसकी गवाही दी, कहा कि जब बेटी पैदा होती है तो उनके चेहरे स्याह हो जाते हैं। उस वक्त बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह का उस माशरे में ये मकाम कि आपको मलिकतुल अरब यानी अरब की शहजादी, अरब की मलका के नाम से याद किया जाता था, आपकी सखावत की वजह से, आपकी दौलत की वजह से, और जिस तरह से आपका इखलाक था, बहुत से अरब के जो शाही खानदान के लोग थे, रईस थे, उमरा थे, आपसे शादी के ख्वाहिशमंद थे, मगर आपने उन सबको इनकार कर दिया। 595 AD में बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह तलाश में थी किसी ऐसे शख्स की कि जो सीरिया शाम जाने वाला आपका काफिला है, कारवान है, तजारत के सामान को ले जाने के लिए उसके सपोर्ट कर सकें। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसा कि आप जानते हैं कि अरब के मुशरिकीन और कफार में भी सादिक और अमीन के नाम से मशहूर थे, इस हद तक कि जब आपने पहली मरतबा एक मजमे में दावत ज़िलशीरा के बाद आम पब्लिक में जब ऐलान किया कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो अल्लाह एक है, तो उससे पहले आपने
वहां जो लोग जमा थे उनसे कहा, अगर मैं तुमसे ये कहूं कि इस पहाड़ी के पीछे से दुश्मन का लश्कर आ रहा है तो क्या तुम यकीन करोगे? उस वक्त वो सब यक जुबान होकर बोले, बेशक हमने आपकी जुबान से कभी झूठ नहीं सुना। इस कदर मोतबिर, काबिल एतबार, सादिक और अमीन तो बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह ने यकीनन आपके बारे में सुन रखा था, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ज्यादा तजुर्बा उस वक्त नहीं था तजारत का। तो बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह ने अपने गुलाम मेसरा को साथ भेजा। और ये अरब के लोगों ने ही बीबी खदीजा उस जमाने में, कि जब खवातीन को बहुत कमतर समझा जाता था, हकीर समझा जाता था, हत्ता कि जिंदा दरगोर किया जाता था, और ये मशहूर था कि अरब कहते हैं कि हमें इसको घर भी बना के देना पड़ेगा, बेटी हो गई फिर इसके शौहर को बर्दाश्त करना पड़ेगा, तो इससे बेहतर तो इसके लिए कब्र का घर है। उस माहौल में ये ताहिरा का लकब भी, यानी कि प्योर, द प्योर वन, पाकीजा, ये लकब भी अरब के लोगों ने ही बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह को अता किया। तो खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह ने अपने गुलाम मेसरा को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस शाम के सफर में भेजा। जैसे कि तारीख गवाह है कि ये सफर बहुत कामयाब हुआ, तजारत में बहुत मुनाफा हुआ। और जब बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह ने सफर के हालात सुने, इस काफले की कामयाबी, इस तजारती वफद की कामयाबी के चर्चे सुने, तो बेशक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मद्दाह बन गई। बहुत जल्दी बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह की का अक़द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तय किया गया। तारीख में ये मिलता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल और बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह की उम्र 40 साल। और हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने ये निकाह पढ़ाया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इस निकाह के खुतबे के अल्फाज थे। और वरका बिन नौफल, जो बीबी खदीजा ताहिरा के कजिन, वो बीबी खदीजा की तरफ से निकाह में शामिल हुए, गवाह बने। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस निकाह के मौके पे हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने, कुछ रवायात में है कि हक महर अदा किया और 3 दिन तक अरब के लोगों की आम जियाफत की। तो जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जबले नूर पे इबादत के लिए जाते थे, गौर व फिक्र के लिए जाते थे, तो बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह वहां उस पहाड़ पे चढ़ के आपको गजा, खाना पीना, जरूरियात का सामान मुहैया करते थे। और जब शेबे अबी तालिब में 616 AD में, 616 AD में कुरैश ने बनी हाशिम को आइसोलेट कर दिया, महसूर कर दिया, उनका बायकॉट कर दिया, तो बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैह भी वहां मौजूद थी। और आपकी दौलत की वजह से, जो आपने इस्लाम पर वक्फ कर दी, उस वक्त मुसलमानों को सस्टेन किया, इस दीन को सस्टेन किया, अपनी दौलत से इस दीन के उस वक्त जो एक कमजोर पौधा था उसकी आबियारी की, और इसको एक तनावर शजर बनाने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस तरह से बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह ने साथ दिया। अजीजाने गिरामी, बीबी की सीरत मुबारका तो इस कदर फैसिनेटिंग है, इस कदर इंस्पायरिंग है, खास तौर पे जदीद दौर की खवातीन के लिए, कि बीबी की जात से हमें वो कॉन्फिडेंस का सबक मिलता है, वो एतमाद का सबक मिलता है, वो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस का सबक मिलता है, कि जिसकी कोई मिसाल, कोई नजीर तारीख में नहीं मिलती। वो बीबी जो उस वक्त अहले अरब से ताहिरा का लकब पाती हैं, वो बीबी जो उस वक्त मलीकतुल अरब कहलाती हैं, उस वक्त एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में, वो सोसाइटी के जहां बेटी को पैदा होते ही जिंदा दफना दिया जाता था अलल एलान, इसे कोई गुनाह नहीं समझा जाता था। आप सोचिए कि आज के दौर में हम कहते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन होती है खवातीन के खिलाफ, आज के दौर में वेमेंस डे मनाया जाता है, इंटरनेशनल वेमेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है, आज भी ये गुफ्तगू चलती है कि किस तरह
ये जो कि दिस इज अ मैंस वर्ल्ड, एक मर्दों की दुनिया, इसमें खवातीन किस तरह से किसी भी शोबे में, साइंस हो, टेक्नोलॉजी हो, चाहे वो मेडिसिन का शोबा हो, चाहे वो रिसर्च का शोबा हो, किसी भी दुनिया के सब्जेक्ट से उसका ताल्लुक हो, कोई फील्ड हो, उसमें किस तरह से खवातीन अपना लोहा मनवा सकती हैं, किस तरह से वो अपना नाम पैदा कर सकती हैं, किस तरह से वो तमाम तर वाइसेस से बचते हुए, तमाम तर अपनी डिग्निटी को महफूज रखते हुए और सेल्फ रिस्पेक्ट को महफूज रखते हुए मर्दों के, हालांकि इस तरह के रवैये से कि जहां वो खवातीन को इस काबिल नहीं समझते, किस तरह से उस ग्लास सीलिंग को तोड़ सकती हैं, किस तरह से तरक्की कर सकती हैं। बीबी खदीजा तारा सलामुल्लाह अलैह की शख्सियत आप सोचिए कि किस कदर पुरकशिश है। जस्ट टू स्टडी, इसका मुतालिया करें, अगर हिस्ट्री में देखें कि बीबी के ने किस तरह से उस वक्त अपनी सखावत के जरिए अपने रिस्क को बढ़ाया, अपनी जहानत के जरिए, अपनी मतानत के जरिए अपनी तजारत को फरोख दिया, एक्सपैंड किया। उस वक्त शी वॉज क्रिएटिंग जॉब्स, उस वक्त शी वॉज एम्प्लॉइंग पीपल। तो ये बीबी की ना सिर्फ हमें शख्सियत का ये पहलू नजर आता है कि उस वक्त भी उस माशरे में जहां के औरत की पहचान सिर्फ और सिर्फ एक मर्द के हवाले से होती थी कि ये किसी की बेटी है, किसी की बहन है, किसी की बीवी है, और वो खवातीन जो ये समझती हैं कि हमें आज के दौर में भी हमें उस हिफाजत के लिए, उस सिक्योरिटी के लिए मरहूने मिन्नत है किसी मर्द की, बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह की शख्सियत हमारे लिए मशले रहा है कि उस हॉस्टाइल माशरे में, उस माशरे में जहां बेटियों को जिंदा दरगोर किया जाता था, बीबी ने इस कदर आला मकाम, ऐसा स्टैचर बीबी का बन गया कि आपको ताहरा का लकब पहले अरब ने दिया, ताहरा का लकब यानी पाको पाकीजा, और आपको आपकी सखावत की वजह से किस तरह से आपकी रिस्पेक्ट थी उस माशरे में, किस तरह से बीबी की तिजारत में आपने अपने फन को मास्टर किया, उसमें किस तरह से आपने तरक्की हासिल की, अपने जो वालदेन से बिजनेस इनहेरिट हुआ उसको किस तरह से बढ़ाया, फैलाया, इस हद तक फैला दिया कि सबसे मुमताज, सबसे नामवर खातून बन गई उस अरब माशरे के जो उस वक्त तिजारत का सीन था। तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंस्पिरेशनल बात है, इससे सबक सीखने की जरूरत है कि बीबी ने उस वक्त अमीरों के रिश्ते आए, बादशाहों के, बहुत से जो उस जमाने के नोबल लोग थे जिनको उमरा में शुमार किया जाता था, बहुत से रिश्ते आए, लेकिन बीबी ने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। और इससे एक और सबक मिलता है कि सिर्फ और सिर्फ एक शरीक हयात को ढूंढ लेना ही जिंदगी का मकसद नहीं होना चाहिए, बल्कि ऐसे शरीक हयात को ढूंढना कि जो नेकी की तरफ, जो अच्छाई की तरफ, जो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों को संवारने के लिए हमारी मुआवनत कर सके। जैसे बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैहा ने उस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक देखा, आपकी सदाकत देखी, सिद्क को अमानत देखी, जो आपने उस वक्त शाम के सफर में उस तजारत के वफद के साथ उनकी डीलिंग्स में जो ऑनेस्टी थी उसको देखा, ना कि दौलत को देखा और ना ही दुनियावी जो उस वक्त जाहिरी जाहो जलाल था उसको देखा, जबकि बहुत से उमरा और रईस लोगों के और बादशाहों के, शहजादों के रिश्ते आपके लिए मौजूद थे। बहुत बड़ा सबक मिलता है हमें इससे, बीबी की अजमत का भी पता चलता है, बीबी की जहानत का, और हमारे लिए एक मशले राय कि जब हम खासतौर पे वालिदैन आजकल के जमाने में, इस मटीरियलिस्टिक दौर में, जब बच्चियों के रिश्ते करते हैं, और खास तौर पे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है कि जब किसी का रिश्ता आए तो तुम इखलाक देखो, उसकी उसका किरदार देखो, ना कि सिर्फ दौलत। तो अज़ीज़ाने गिरामी, अब जबकि मयार दौलत बन चुका है, ये देखना बहुत जरूरी है कि जो बेसिक ह्यूमन वैल्यूज हैं, जो इकदार हैं, उनकी तरफ तवज्जो करना कितना जरूरी है। बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह ने उस हस्ती से अकद किया कि जो अल्लाह ताला की महबूब हस्ती है, उस हस्ती का शरीका है, शरीक हयात बनकर, कंपेनियन बनकर, साथी बनकर इतना तवील अरसे तक साथ निभाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात में, जब तक बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह इस दुनिया में रही, आपने कोई और अकद नहीं किया। हालांकि उस वक्त एक कॉमन उस माशरे का भी रिवाज था, इस्लाम में भी इस चीज की इजाजत दी गई थी, लेकिन ऐसी कंपेनियनशिप थी, इतनी लॉयल्टी थी इस रिश्ते में,
और इस तरह से मुआवनत की बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह ने अपने माल के जरिए उस वक्त इस्लाम को, उससे पहले भी गुरबाओं, मसाकीन, यतीमों की, माजूरों की आप मदद करती रही। लेकिन जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, आपके अकद में आई, तो फिर अपनी दौलत के जरिए इस्लाम की अफजाइश की बीबी। इस्लाम के कमजोर पौधे को एक तनावर दरख्त बनाने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर मुश्किल दौर में मदद की। शेबे अबी तालिब में आपके रिस्क के जरिए, आपके माल के जरिए, आपकी दौलत के जरिए जो मुसलमान थे उनको सस्टेनेंस हासिल हुई, उनको बका नसीब हुई, उनका गुजारा हो सका। अज़ीज़ाने गिरामी, कितनी वसीउल क़ल्बी, किस कदर जेनरोसिटी ऑफ स्पिरिट को जाहिर करती है बीबी की एक फजीलत। और फिर रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह के लिए इज्जत और मोहब्बत का आलम देखिए कि जब आप इस दुनिया से जाती हैं तो एक साल तक हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम और बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह की वफात के एक साल तक आपने गम का साल, उसको आमुल हुजन यानी गम का साल डिक्लेयर किया। अब जो लोग कहते हैं कि दो तीन दिन से ज्यादा किसी का सोग ना मनाया जाए या भुला दिया जाए, या एक जैसे हमारे माशरों में बदकिस्मती से वही अरब जाहलियत का दौर दौरा अभी भी है, जिंदा दरगोर अगर बेटी को नहीं किया जाता तो जरूर ख्वाहिश यही होती है कि बेटा हो, औलादे नरीना हो। और जैसे कुरान ने कहा कि जब बेटी पैदा होती थी इनके चेहरे स्याह हो जाते थे, अब भी हमारे घरानों बेटी के पैदाइश पे खुशी का इजहार नहीं किया जाता, जबकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेटी रहमत है। खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी जो अल्लाह के महबूब तरीन हस्ती बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह, सूरह कौसर की तफसीर है, सैयदतुन निसाइल आलमीन है, उम्मे अबीहा का लकब दिया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी मेरे पाप की माँ। और जब तशरीफ लाती बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह दुख्तरे बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नशस्त से खड़े हो जा, कितनी मोहब्बत की, कहा फातिमा बिज्जा तो मिली, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने फातिमा को नाराज किया उसने मुझे नाराज किया, जिसने फातिमा को खुश किया उसने मुझे खुश किया। और उम्मत ने इतने मसाइब तोड़े इस बीबी पे कि बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह फरमाती हैं कि बाबा जान की इस दुनिया से रुखसत के बाद मेरे पे ऐसे दुख टूटे कि अगर दिनों पर पड़े तो स्याह रातों में तब्दील हो जाए। सोचिए, इससे जाहिर होता है तारीख का एक और तारीख पहलू हमारे सामने आया होता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से जाहरी रुखसत के फौरन बाद ही लोगों ने नजरें पलट ली, क्योंकि वो दिल से ईमान नहीं लाए थे। बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह को, वो बीबी जिनकी वालिदा खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह के माल और दौलत ने इस दीन को बका बख्शी, वो बीबी के जिन्होंने हर तरह से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, साथ दिया, आपके गम में, आपके दुख में, आपकी तकलीफों में शरीक रहीं, तकालीफ में मरहम का काम दिया, बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह, उस बीबी के हक को मुसलमानों ने कसब किया। अजीजाने गिरामी, क्या ये सब बातें, क्या ये हकायक ये जाहिर नहीं करते कि मुसलमान वापस उस जमाने जाहिलियत में जा पहुंचे कि जहां बेटी के पैदा होने को एक गम की और दुख की बात समझा जाता था, और अब भी गम और दुख की बात समझा जाता है। और देखिए, ये एक मर्दानगी की अलामत नहीं समझा जाता कि अगर दुनिया से जोजा चली गई है, रुखसत हो गई है, तो एक मर्द जो है, जवान मर्द जो है, वो इतनी देर तक गम में मुब्तला रहे। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह, जो तारीख के मुताबिक उम्र में आपसे बड़ी थी, फिर भी उनकी जिंदगी में कोई और अक्त नहीं किया, एक लंबा साथ, तवील साथ बीबी के साथ गुजारा। और जब दुनिया से गई तो एक साल आमुल हुज़्न गम का साल। और ये फिर तारीख में शवाहिद मिलते हैं कि कैसे जो बाद में अजवाज आई उनके सामने भी बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह को याद करते रहे, और वो फिर हसद करती थी। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह ने वफा और मोहब्बत की मिसाल कायम की, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसी वफा और मोहब्बत की मिसाल कायम की। अज़ीज़ाने गिरामी, एक और बहुत अच्छा सबक हमें मिलता है बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो एक साथ है,
इस सात से हमें ये सबक मिलता है, वो रिश्ता जिसका कुरान हकीम में भी जिक्र किया, अल्लाह ताला ने सूरह रहमान में जिक्र किया, मर्द और औरत यानी शोहर और बीवी का रिश्ता, कि किस कदर एक दूसरे के लिए ये सुकून और खुशी और नेकी की तरफ एक दूसरे की मदद करने का बायस बन सकता है ये बाबरकत रिश्ता, अगर इसके मानी को सही तरह से समझा जाए, इसको वो एहतराम वो मकाम दिया जाए जिसका ये मुस्तहिक है। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस्वाए हुस्ना से बेहतर हमारे पास कोई मिसाल नहीं है कि आपके बारे में तारीख ने लिखा है कि आप किस तरह घर के कामों में खुद मदद करते थे, कभी आपने किसी खाने में नुक्स नहीं निकाला, खुद आप अपने काम अपने हाथ से कर लेते थे, घर में अपनी जौजा का साथ देते थे, हाथ बटाते थे। तो कोई वो तमाम झूठे फखर जो मर्दानगी की अलामत समझे जाते हैं हमारे माशरों में, बीवी को अहमियत ना देना या जौजा का हाथ ना बटाना घर में, या खुद को इस बात से बालातर समझना, तो वो याद रखें कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात की मुहतरम तरीन हस्ती, वो हस्ती जो हम सब के लिए सबसे बढ़कर जिस हस्ती से मोहब्बत मुअद्दत एहतराम, अल्लाह ताला ने कहा खुद कुल इन कुंतुम तो हिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, ए नबी इनसे कह दीजिए कि अगर तुम मुझ अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो तो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मेरा इत्तबा करो, इत्तबा करो तो फिर अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। इत्तबा में सिर्फ मोहब्बत शामिल नहीं है, अतात भी शामिल है। मुअद्दत का मतलब अतात मोहब्बत के साथ, और कहा कि जब तक तुम में से हर शख्स के लिए हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूबे खुदा अपने माँ बाप औलाद अहलो अयाल अपनी दुनियावी दौलत से बढ़कर अजीज ना हो जाएं, तब तक तुम मोमिन नहीं हो सकते। कि मोहम्मद से वफा तुमने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे। तो खास तौर पे मर्द हजरात से गुजारिश है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अगर अमल करना चाहते हैं, आपके उस्वाए हसना पे अमल करना चाहते हैं, आपकी हयात तय्यबा से कुछ सीखना चाहते हैं, तो सबसे पहले ये देखिए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस तरह का सलूक है बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह से, किस कदर इखलाक के साथ तहजीब और इज्जत के साथ मोहब्बत के साथ, और बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह का वो कौल है, आपने फरमाया कि तुमने से बेहतरीन मर्द वो है जो अपनी बीवी के लिए अपनी अहलिया के लिए अच्छा है, उसके साथ अच्छे अखलाक का मुजाहरा करे। अजीजाने करामी, बीबी खतीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह की शख्सियत हमारे लिए एक मशले राह का काम देती है। हमें बीबी की हस्ती में एक ऐसी शख्सियत नजर आती है जिन्होंने जौजा की हैसियत से, माँ की हैसियत से, और फिर एक ऐसी बिजनेस वुमेन की हैसियत से, एक ऐसी खातून की हैसियत से जो मलीकतुल अरब के नाम से मशहूर हुए हैं, और अपनी सखावत के जरिए माशरे में सिर्फ एक घर की हद तक नहीं, सिर्फ एक इज्दवाजी रिश्ते की हद तक नहीं, बल्कि आपकी शख्सियत का फैज जो है वो दूर दूर तक लोगों तक पहुंचा है। आपने मुलाजमतें क्रिएट की, आपने जॉब्स क्रिएट की, आपने तजारत को एक्सपैंड किया, आपने गरीबों की बेकसों की मोहताजों की जो वो लोग काम नहीं कर सकते थे, जो लोग अपाहिज थे, जो लोग गरीब थे, जो मिस्कीन थे, जो यतीम थे, आपने अपने माल के जरिए उनकी मदद की, और फिर इस्लाम की मदद की, यानी कि एक आइडियोलॉजी को, एक पूरे दीन को जो उस माशरे में, एक हॉस्टाइल माशरे में जब तमाम कुव्वतें मुत्तहिद हो गई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह ने साथ नहीं छोड़ा हजरत अबू तालिब अलैह सलाम की तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। कुछ अजब नहीं कि जब बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह को रोल मॉडल के तौर पे बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह अपनी वालदा मिली, तो किस तरह से बीबी ने भी मुश्किल वक्त में वक्त के जालिम और जाबिर हुक्मरान के सामने कलमाए हक बुलंद किया, विलायते मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए आवाज बुलंद की बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह ने। किस कदर फसाहत और बलागत से अपने खुतबा फिदक में बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह ने अल्लाह की हमद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ
अपने शौहर नामदार खतीब मिंबर सलूनी अल्लाह ताला के मुंतखब करदा वली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी मन कुन तो मौला फहाजा अली उन मौला के ऐलान के बाद हम सब के मौला रहती दुनिया तक और उस वक्त जो मौजूद थे मुसलमानों के मौला की तारीफ बयान की, किस तरह असूल दीन फरू दीन पे बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह ने गुफ्तगू की। हम सबको चाहिए कि बीबी के इस खुतबे का मुतालिया करें, बार बार मुतालिया करें, क्योंकि इससे बहुत से ऐसे राज हम पे खुल जाते हैं कि जो समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है। क्योंकि सिर्फ और सिर्फ अजीजाने गिरामी इबादात पे अमल करना काफी नहीं है, बल्कि हमने इसकी स्पिरिट को, इसकी रूह को पहचानना है। जैसे हमने पिछली नशिस्त में भी गुफ्तगू की, बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह ने खुतबा फितर में ये वाजे किया कि रोजा जो है वो अखलास की जड़ों को मजबूत करता है। अखलास यानी खलूस, यानी प्योरिटी, यानी बहुत अहम नुक्ता है ये, खास तौर पे माह रमजान में हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं। तो ये बात हमारे लिए समझना बहुत जरूरी है कि हम इखलास के बगैर किसी भी अमल को अल्लाह ताला की खुशनूदी के लिए मुकम्मल तौर पे, सही तौर पे, जैसे कि हक अदा करना है उस इबादत का, हम अमल नहीं कर सकते। अब इखलास की बात है, इबादात की जहां बात आती है, चूंकि हमने आज सरनामा कलाम में सूरह मुबारक कौसर की तलावत का शर्फ हासिल किया, तो उसकी एक तफसीर में दरूद पाक भी है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना भी सूरह कौसर की एक तफसीर है, क्योंकि ये वो इबादत है जिसमें अल्लाह ताला खुद शामिल है। अल्लाह व मलाइका तो हु यसल्लूना अला नबी, अल्लाह और उसके मलाइका भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। और ये तारीख में लिखा गया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज के लिए तशरीफ ले गए तो आपने एक फरिश्ते को देखा जिसके अनगिनत हाथ थे, काउंटलेस, और उसके हाथों में अनगिनत उंगलियां थी हजारों की तादाद में। और जब उससे पूछा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो उसने कहा कि मैं अपनी उंगलियां, इतनी उंगलियां हैं कि मैं इस पे बारिश के जो जमीन पे कतरे गिनते हैं उन तक को मैं गिन सकता हूँ, लेकिन मैं आप पर दरूद पाक पढ़ने वाले के सवाब को शुमार नहीं कर सकता। तो अजीजाने गिरामी, जहां अल्लाह ताला ने खैर कसीर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की, जो बीबी खतीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह के वसीले से बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह और आपकी औलाद की सूरत में आयमा ताहरीन की सूरत में अव्वलुना मोहम्मद व आखिरुना मोहम्मद हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की सूरत में हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ, और फिर अव्वलुना मोहम्मद व आखिरुना मोहम्मद, तमाम आयमा ताहरीन पहले इमाम मौलाए कायनात मौला अली अलैहि सलाम से लेकर इमाम मेहदी आखिरुस्समा हमारे आखिरी इमाम तक, अल्लाह ताला की हुज्जत, अल्लाह ताला ने अपनी हदायत को रिसालत से जब इमामत में मुंतकिल किया, वो खैर का सिलसिला, वो हदायत का सिलसिला, वो नेमत जिसके बारे में अल्लाह ताला ने गदीर खुम के मन कुन तो मौला पहाजा मौला के ऐलान के बाद ये फरमाया कि अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, के आज तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी। इसी जाने ग्रामी, सबसे बड़ी हदायत नेमत है, और इस नेमत को पाने के लिए सबसे बड़ी नेमत हदायत है, सबसे बड़ी नेमत हदायत है, और इस नेमत को पाने के लिए, इस हदायत को पाने के लिए सबसे अहम प्री रिक्वेजिट जो है वो ये है कि इखलास पैदा किया जाए। इखलास का मतलब क्या है? कि इंसान खुलूस, सच्चाई अपने आप से भी, जैसे बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने कहा कि रोजे से इखलास की जड़ों तकवीत मिलती है। रोजा वो अमल है कि जब कोई और नहीं देख रहा, हम तन्हाई में भी हम खाते पीते नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं अल्लाह ताला हमें देख रहा है, वो हाजिर और नाजिर है। ये भी याद रखिए अज़ीज़ाने गिरामी, इखलास की बात है तो दिल को भी प्योरीफाई करना है, दिल को भी साफ रखना है, क्योंकि वो परवरदिगार अलीमुम बिजाते सदूर है कि दिलों में जो कुछ है वो उससे वाकिफ है। अलीमुम बिजाते सदूर है, याद रखिए। जब तुम किसी बात का इजहार नहीं करते, तुम्हारे दिल में कोई बात है, अल्लाह ताला उससे वाकिफ है। इसीलिए कहा इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारुमदार नियत पे है। मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छी सोच पे
वो सिला मिलता है जो अच्छी इबादत पे भी नहीं मिलता, इसलिए कि सोच में कोई दिखावा नहीं है। और मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम, खतीबे मिंबर सलूनी, कायनात की वो वाहिद शख्सियत जिन्होंने कहा सलूनी सलूनी, मुझसे पूछो इससे पहले कि तुम मुझे खो दो, कहा जितना मेरे पास इल्म है किसी ने मुझसे पूछा नहीं, जितना मैं सखी हूं किसी ने मुझसे मांगा नहीं। अजीजाने गिरामी, मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपनी सोच की हिफाजत करो, क्योंकि जिस तरह कतरा कतरा मिलकर दरिया बनता है, इसी तरह तुम्हारी सोच से, तुम्हारी सोचों से मिलकर तुम्हारा किरदार बनता है। अजीजाने गिरामी, इखलास के लिए ये शर्त है कि जब हम तन्हाई में हो, जब हम किसी के सामने जाहिर नहीं कर रहे कि हमारे बातिन में क्या है, उस वक्त भी हमारा दिल खालिस होना चाहिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आपने फरमाया कि दिल तुम्हारे जिस्म में एक ऐसा सबसे कीमती असासा है कि उसकी हिफाजत करो। और आइमाए ताहिरीन अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ अकवाल मिलते हैं इस बारे में, कहा कि दिल की हिफाजत करो। दिल की हिफाजत अजीजाने गिरामी इसलिए करना जरूरी है कि जब अल्लाह ताला ने हमें कह दिया قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, नबी से कह दीजिए कि अगर अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो तो मुझ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तबा करो, अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। ये इत्तबा मोहब्बत के बगैर मुमकिन है। इस दिल को पहले साफ करना है, क्योंकि जब तक ये दिल साफ नहीं होगा, तकब्बुर, हसद, लालच, अना के बुत, दौलत के बुत, दुनिया के रिश्तों के बुत, जब तक पाश पाश नहीं होंगे, ये दिल का फर्श खाली नहीं होगा, तो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे महबूब इलाही की पाक और तैयब मोहब्बत, वो जिन्हें अल्लाह ताला भी ताहा कह के मुखातिब करते हैं, तैयब ताहिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो मोहब्बत हमारे दिल में जगह नहीं बना सकती। अगर किसी ऐसे बर्तन में जो पाक ना हो, साफ ना हो, आप साफ दूध भी डालेंगे तो वो पीने के काबिल नहीं रहेगा, साफ नहीं। इसी तरह ये दिल, अव्वल तो वो हस्तियां पहले बैत अलैहिस्सलाम जिनके बारे में अल्लाह ताला ने खुद कह दिया आयत अथीर में कि इन्नमा युरीद अल्लाह लियुज़हिबानकुम रिज्स आलल बैत वयतहिरकुम तत्हीरा, कि हर तरह के रिज्स को दूर कर दिया, हर तरह की नापाकी को दूर कर दिया। तो दिल जो पाक नहीं है, साफ नहीं है, उसमें तो वैसे ही अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत नहीं आ सकती। तो फिर पहले दिल को साफ करना है, इखलास पैदा करना है। खास तौर पे इस माह रमजान का फायदा उठाइए, इन हस्तियों की हयात मुबारका को अपने सामने रखिए। खवातीन के लिए बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह की मुबारक हस्ती बहुत बड़ी मिसाल है, मशले राह है कि किस तरह बीबी ने दुनिया की मोहब्बत को, दौलत की मोहब्बत को, दुनिया की सिक्योरिटी को गालिब नहीं आने दिया। अपनी जिंदगी का मकसद बीबी ने पहले गुरबा मसाकीन की मदद करना, मुआवनत करना, और इसी सखावत, इसी पाकीजगी की वजह से, इसी किरदार की बुलंदी की वजह से अल्लाह ताला ने आपको चुना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब शरीक हयात बनने का शरफ आपको अदा किया। बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह जो सैयदतुन निसाइल आलमीन है, उनकी वालदा बनने का शरफ हासिल अदा किया। और इस्लाम की सबसे बड़ी मोहसिना, सबसे बड़ी स्पॉन्सर, फाइनेंशियल सपोर्टर बनने का बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह को शरफ दिया गया है। खातून होते, जैसे कि कुरान ने कहा बास को बास पर रिस्क में फजीलत दी, तो अजीजाने गिरामी बीबी की सखावत को याद कर रखते हुए मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम का वो कौल भी जो मैंने पहले भी बयान किया कि लोग रिस्क को मेहनत में तलाश करते हैं लेकिन ये सखावत में पोशीदा है। और आइमाए ताहिरीन अलैहिस्सलाम की मुतअद्दिद कौल है, अहदीस भी है कि जब रिस्क की तंगी हो तो अल्लाह ताला से तिजारत करो, यानी अल्लाह की राह में खर्च करो। अजीजाने गिरामी याद रखिए, हमें जो कुछ दिया गया बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह ने, जैसे अपने खुतबा फितक में इरशाद फरमाया कि जितनी नेमतें परवरदिगार ने तुम्हें दी हैं, तुम तो उनका इदराक भी नहीं कर सकते, शऊर भी नहीं कर सकते, ऐसी ऐसी नेमतें दी हैं।
फबी अयी आला रब्बी कुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को छुटलाओगे, क्योंकि कुरान में कहा इंसान ना शुक्रा है, बेशक इंसान भूल जाता है, छुटलाता है जो उसे नेमतें दी गई हैं, उसका इदराक भी नहीं कर सकता। तो ये रियलाइज ही करने की कोशिश करें दिल में, जब भी कोई ऐसा एहसास आए कि ये चीज नहीं मिली, दिल में कोई ऐसा गम हो, कोई ऐसा दुख हो किसी ख्वाहिश की वजह से, तो उस वक्त याद करने की कोशिश करें कि उस परवरदिगार आलम ने जो नेमतें दी हैं। और अजीजाने गिरामी, सबसे बड़ी नेमत हदायत जो अल्लाह ताला ने ऐलान किया, यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, अपनी नेमत जब तमाम कर दी तो विलायत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के जरिए वो नेमत तमाम होती है। हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि हमें ये घराना मिला जिसमें रोल मॉडल्स मौजूद हैं, बीबी खदीजा ताहिरा सलामुल्लाह अलैह जैसी वो रोल मॉडल जो हमें ये सिखाती हैं कि दौलत को तरजीह नहीं देनी अखलाक को देनी, दौलत को तरजीह नहीं देनी सदाकत को देनी, दौलत को तरजीह नहीं देनी सखावत को देनी, फयाजी को देनी है, लोगों के लिए हमदर्दी, लोगों के दुख दर्द में उनका साथ देना, नहीं दौलत को अजीज नहीं रखना, लोगों की तकलीफ दूर करने को अजीज रखना है। जैसे कहा कि तुम जमीन वालों की तकलीफ दूर करो, आसमान वाला तुम्हारी तकलीफ दूर करेगा। और बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह ने जिस तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक जौजा की हैसियत से साथ दिया, एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में जैसे बीबी ने मुआवनत की है, अपनी जात के जरिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो साथ मुहैया करके, वो कंपेनियनशिप, वो मोहब्बत, वो वफादारी, वो एक ऐसा मस्कन मुहैया करना के जहाँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह से अपनी हर तकलीफ बयान करते रहे और आप तकालीफ का मदावा करती रहीं, अपने खूबसूरत अल्फाज से तसल्ली देके, जब पहली वही भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई, और साथ देती रहीं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादात में, किस तरह से गारे हिरा में आपको खाना पहुँचाती रहीं, फिर शेबे अभी तालिब में मुश्किल तरीन हालात में अपनी दौलत के जरिए ना सिर्फ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्कि वो तमाम लोग जो मुसलमान होने की सजा पा रहे थे, बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह की दौलत ने उनकी मदद की, उनकी बका की जमानत बनी। और इस बीबी ने बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैह जैसी वो नेमत खैर कसीर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की रहमत, जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्जत तो मिलनी अपने जिगर का टुकड़ा कहते हैं, और जिनके जरिए से अल्लाह ताला ने रिसालत के इस सिलसिले को इमामत में मुंतकिल किया, मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम और बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह के घराने से हमें वो 11 इमाम मिले जो हमारे लिए हदायत अल्लाह ताला की हुज्जत और मजहर खुदा है। अजीजाने गिरामी, सबसे बड़ी नेमत यह हदायत है और हम पे फर्ज है, हम जो कि इतने खुशकिस्मत हैं कि हम इस बात का इदराक रखते हैं कि हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, हमें हदायत की ये मुकम्मल नेमत मिली जो रिसालत से विलायत आम्मा से विलायत खासा में मुंतकिल हुई। हमारा ये फ़र्ज़ बनता है अज़ीज़ाने गिरामी कि हम इस नेमत का हक ऐसे अदा करें जैसे इमाम जाफ़िर सादिक अलैहिस्सलाम हमारे छठे इमाम फरमाते हैं कि हमारे शिया हो तो अपने अमाल से ऐसे बनो कि हमारे लिए बायस फ़ख्र हो, ना कि हमारे लिए बायस नदामत। इसके साथ ही दुआगो हूँ कि अल्लाह हमें हमारी कौम की ख़वातीन को ये तौफीक अता फरमा कि हम बीबी खदीजा ताहरा सलामुल्लाह अलैह जैसी शख्सियत, बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह जैसी शख्सियत, बीबी ज़ैनब आलिया अलैह सलाम जैसी शख्सियत जो शरीकतुल हुसैन है, उनको अपना रोल मॉडल बनाएं, उनसे वो कुव्वत, वो शुजात, वो इल्म व हिल्म, वो तौहीद पर ईमान, वो मोहब्बत अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुव्वत सीखें और उस राह पर चल सके जिन पे इन बीबियों ने चलकर हमें दिखलाया कि कैसे दुनिया परस्ती और खुद परस्ती के बजाय
खुदा परस्ती और दीन परस्ती, इस्लाम परस्ती का रास्ता इख्तियार किया जाता है। या अल्लाह हमें तौफीक अता फरमा। तूने कहा इन्ना हदीना हुस्सबील इम्मा शाकिरम व इम्मा कपूरा, कि तुम्हें सबील की तरफ हदायत कर दिया, तुम पे है कि शुक्र गुजार बनो या कुफरान नेमत करो। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमा कि हम इस नेमत के शुक्र गुजार बन सकें, हम सही मानों में इस नेमत से फायदा उठा सकें, इन हस्तियों को सही मानों में अपने लिए मशल राह बना सकें, इनकी हयात तैयबा से जो सबक हमें सीखने चाहिए, अपनी जिंदगियों में जिनको शामिल करना चाहिए, खुद भी कर सकें और अपनी आने वाली नस्लों को ये सबक सिखा सकें। या अल्लाह जो जो बीमार हैं, बीमार करबला का वास्ता, उन्हें शिफाए कुल्ली अता फरमा। या अल्लाह जो जो बेगुनाह कैद हैं, बीबी सकीना अलैहिस्सलाम की जिंदान की कैद का वास्ता, उन्हें जल्द अज जल्द रहाई नसीब हो। या अल्लाह जो तालिब इल्म इम्तिहान दे रहे हैं, उन्हें उस इल्म के मार्के में कामयाब करो। और या अल्लाह हमारे आने वाली नस्लों में दीन और दुनिया दोनों की सुखरुई उनका मुकद्दर बना दे। या अल्लाह हमारी आने वाली नस्लों में रहती दुनिया तक गमे हुसैन की हरारत को कायम और दायम रख। या अल्लाह तू अलीमुम बिजात सुदूर है, दिलों के हालात जानता है। जो जो जायज हाजात मोमिनीन की दिलों में हैं, जो इस प्रोग्राम में शामिल हुए अपनी बारगाह में, उन्हें कबूल व मकबूल फरमा। या अल्लाह जो रिस्क के ख्वाह है, तूने कहा है जो शहीद है उन्हें मुर्दा ना समझो। अल्लाह की जनाब से पाक व तैयब रिस्क पाते हैं, उस रिस्क के हसन के सदके में हमारे रिस्क में इजाफा फरमा, हमें पाक व तैयब रिस्क अता फरमा। या अल्लाह हमें वो जिंदगियां दराज उम्री अता फरमा के जो तेरे दीन की मुआवनत में सर्फ हो, जो मोहब्बत अहले बैत अलैहिस्सलाम में सर्फ हो। या अल्लाह जो जो औलाद के ख्वाहान, उन्हें बीबी सकीना अलैहिस्सलाम और शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम के सदके में, सूरह कौसर की तफसीर बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा के सदके में नेक सेहतमंद और साले औलाद अता फरमा। या अल्लाह हमें कोई गम ना दे सवाए गमे हुसैन, सवाए गमे शब्बीर, शब्बीर का गम बांट रहा है तो इधर दे। लानतुल्लाह अला कौम ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजल फरजहुम।